एक कायरोप्रैक्टर का काम होता है कि वो अब एक बंदा सर्वाइकल के लिए आया है, तो मुझे जो चीज़ें गलत नजर आ रही हैं, अब देखें, अब बैलेंस देखें। पहले बैलेंस ऐसे था कि जैसे वो क्रोकोडाइल की जो से है ना बैक नहीं उसको ऊपर ऐसे ऐसे जो है ना घुमट निकले हुए होते हैं। ये अब इसमें जो है ना आपको क्या समझ आई है कि हमने जो ये किया है, तो ये क्या आपका सिर्फ बॉडी स्ट्रक्चर ठीक हुआ है? नहीं, मैं आपको बताता हूँ। अब इसके साथ वो सारा सिस्टम कनेक्ट है, ठीक है? लंग्स, लीवर, हार्ट, किडनी, इंटेस्टाइन, ठीक है? यूरिन ब्लैडर, गॉल ब्लैडर, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ये सारा निज़ाम इसी बैकबोन के साथ कनेक्ट है। जब इसके साथ जो है ना सबलैक्सेशन या बल्ज डिस्क का मसला होगा, तो फिर ये सारा निज़ाम डिस्कनेक्ट होता जाएगा, और वो यानी कि अब फॉर एग्ज़ाम्पल शुगर, डायबिटीज़ क्यों हो जाती है? उसकी वजह यह है कि पेंक्रियास को ब्लड सप्लाई डिस्टर्ब होती है। पेंक्रियास के अंदर दो हार्मोन्स होते हैं, एक ग्लूकोज लेवल को डिग्रेड करता है और एक अपग्रेड करता है। जब उनको ब्लड सप्लाई नहीं मिलेगी तो वो या डिग्रेड करने वाला लो हो जाएगा या अपग्रेड करेगा। जब वो लो होगा तो वो वही बंदा लो शुगर का मरीज बन जाएगा या हाई शुगर का। बिल्कुल हम इजी जोन है ना इस स्टेप को करेंगे, ये हाई जोन है ना डेंजरस होता है। आपने बिल्कुल अपने आप को ढीला रखना है, इसके तमाम रूल्स को पहले ढीला करना है। सांस ले लंबा, नाक से नहीं मुंह से निकाले। वंस अगेन मैं चेक कर रहा हूँ नीचे, यहाँ एक प्रॉब्लम नजर आ रही है। Some people who watching video वो समझते हैं कि जो इंसान है ये बहुत इजी होगा। This is not so easy as you see. This is a very difficult work. In fact ये बहुत जो है ना डेंजरस एरिया होता है सर्वाइकल का। सर्वाइकल के अंदर 7 वर्टिब्रा होते हैं और 7 वर्टिब्रा जो अपनी जगह से उनकी डिसलोकेट हो जाती हैं, हम उन्हें दोबारा अपनी जगह पर रीसेट कर रहे होते हैं। ओके, उठे आप, रनिंग करें। कैसे गर्दन पर खा गया कुछ चाहिए थोड़ी। जहाँ होंगी आपकी जो है ना यहाँ से जो वर्टिब्रा से नर्व पास होके जा रही होती है, वो आइस को भी जो है ना आइस के साथ कनेक्ट होती है ब्लड सप्लाई। जब यहाँ से वो उसे पंच कर देती है ना पीछे से, तो फिर आइस की ब्लड सप्लाई कमज़ोर हो जाती है और उसका विजन कमज़ोर हो जाता है। ओके, आप ध्यान से उल्टे लेट गए, उलट लेट। दोनों हाथ नीचे ड्रॉप करके लटका दें, बिल्कुल किसी चीज़ को पकड़ने के अलावा। बिल्कुल सब नहीं करना। लंबे सांस लेते हैं। ये प्रॉब्लम क्रॉस हुई खड़ी है, इसे थोड़ा सा नीचे फ्लेक्सिबिलिटी आएगी ना तो ये एडजस्ट होगी।
फ्रंट के ऊपर रखिए। आप बताएं काफी बेहतर लग व्हाट इज योर फीलिंग? गर्दन काफी अच्छी लग रही है मुझे। हाँ, और बैक पोस्टर में जो आप कह रहे थे दर्द उसको महसूस करें। हाँ काफी अच्छा ठीक है, लेकिन इधर है ना थोड़ा सी दूर जहाँ पे चुभन होती है। चुभन, ठीक है, थोड़ा रनिंग करें ना, ब्लड को सर्कुलेट करें, फिर आगे चलते हैं। थोड़ी सी आपकी हाइट बड़ी हो गई है, पता है? लग रहा है थोड़ा फ्लप थोड़े दबे हुए थे, बिल्कुल ये रहा है। थोड़ा स्ट्रक्चर ऐसे हो गया था, अब फिर ऐसे हुआ कि आपकी हाइट थोड़ी ज़्यादा लगने लग गई है। 6 फुट में ये प्रॉब्लम है, बिल्कुल ठीक है ना? मैं 6 feet हूँ। हाँ, 6 फुट में के अंदर ये प्रॉब्लम है। ये नहीं है कि आप 8-10 पेशेंट ऐसे हैं, ठीक है? वो अब आपको वेट लिफ्टिंग कर रहे हैं ना, तो वेट लिफ्टिंग कम टाइम आपको वेट उठाने में जो है ना, अगर हाँ थोड़े एंगल गलत हुआ और मसल्स मजबूत ना हुए उस दिन, तो उस दिन थोड़ा फर्क लगने का डेंजर रहता है। ये याद रखें। बैठे, हाँ नहीं बैठिए। उसकी को ड्रॉप करा निकले, ओके, नीचे जाएंगे, नीचे स्टडी करेंगे। अब लगेगा बराबर, बिल्कुल इधर तो बहुत नहीं वो जो आपस में दूसरा ऐसे कंबाइन करना था, वो ऐसे एक दूसरे के ऊपर उनके नोट्स चढ़े थे। नोट्स से मुराद होती है ये एक दूसरे के नीचे आए खड़े थे। अब ये क्लिक करके अपनी राइट पोजीशन के ऊपर यहाँ आए हैं, तो यहाँ भी पोजीशन, पहले ये पोजीशन समझ आ गई है? ओके, रनिंग करें। हाँ, वो आपको अंदर ऐसे था कि लंग्स जो है ना, वो अपने आप को फैला नहीं सकते थे, लेते थे और हाफ रुक जाते थे, वहीं पेन शुरू हो जाता था। बिल्कुल हाँ ना, बस एक खास हद तक सांस लेते थे, जब ज़्यादा लेते थे तो उसमें जो है ना आपका लंग्स आपको ज़्यादा इजाज़त नहीं, मजीद भाई इसको नहीं फैलाना। ओके, आगे चलें, बैठो पिछली तरफ पे।
आगे hold your leg just like this once again. सांस ले जरा छोड़ दे थोड़ा सांस ले रिलैक्स। रिब्स आपका एक हिला हुआ था, पसली, ठीक है। सर्वाइकल के बाद थोरैसिक स्क्वाट इसे कहा जाता है, इसे मेडिकेटेड लैंग्वेज के अंदर जिसे हम पसलियां कहते हैं। 12 रिब्स होती हैं, 12 के बाद फिर लोअर लुंबर स्क्वाट। अब वो रिब्स जो उनसे है ना, वो उसका भी लोड एक दूसरे के ऊपर चढ़ा था। जैसे ठीक हुआ आपने अंदर से आपकी फीलिंग आई है, ठीक है। दोबारा होल्ड करें, मैंने आपको थोड़ा बहाल होने का मौका दिया। करें एवरी सिंगल स्टेप के बाद आपकी पोजीशन जो है ना मच बेटर होती जा रही है। अब आगे कितना ढीला हो गया है कि जाता गिर तरफ है और उड़ता गिर तरफ है। नहीं वो जो एयर टाइट प्रेशर था ना वो खत्म हो गया। चलो ठीक है, बैठो, दोबारा बैठो। एक कायरोप्रैक्टर का काम होता है कि वो अब एक बंदा सर्वाइकल के लिए आया है, तो मुझे जो चीज़ें गलत नजर आ रही हैं, अब देखें, अब बैलेंस देखें। पहले बैलेंस ऐसे था कि जैसे वो क्रोकोडाइल की जो है ना बैक उसको ऊपर ऐसे ऐसे जो है ना घुमट निकले हुए होते हैं। ये अब इसमें जो है ना आपको क्या समझ आई है कि हमने जो ये किया है, तो ये क्या आपका सिर्फ बॉडी स्ट्रक्चर ठीक हुआ है? नहीं, मैं आपको बताता हूँ। अब इसके साथ वो सारा सिस्टम कनेक्ट है, ठीक है। लंग्स, लीवर, हार्ट, किडनी, इंटेस्टाइन, ठीक है, यूरिन ब्लैडर, गॉल ब्लैडर, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ये सारा निज़ाम इसी बैकबोन के साथ कनेक्ट है। जब इसके साथ जो है ना सबलैक्सेशन या बल्ज डिस्क का मसला होगा, तो फिर ये सारा निज़ाम डिस्कनेक्ट होता जाएगा। और वो यानी कि अब फॉर एग्ज़ाम्पल शुगर, डायबिटीज़ क्यों हो जाती है? उसकी वजह यह है कि पेंक्रियास को ब्लड सप्लाई डिस्टर्ब होती है। पेंक्रियास के अंदर 2 हार्मोन्स होते हैं, एक ग्लूकोज लेवल को डिग्रेड करता है और एक अपग्रेड करता है। जब उनको ब्लड सप्लाई नहीं मिलेगी तो वो या डिग्रेड करने वाला लो हो जाएगा या अपग्रेड करेगा। जब वो लो होगा तो वो वही बंदा लो शुगर का मरीज बन जाएगा या हाई शुगर का मरीज। तो ये सिर्फ पेशेंट समझता है कि हम बॉडी स्ट्रक्चर के साथ अंदर सारे मैकेनिकल सिस्टम जो कनेक्ट है, वो भी जो है ना अपनी उनकी जो से है रिक्वायरमेंट, ब्लड की रिक्वायरमेंट पूरी हो गई है। और वो आप बेहतरीन वर्क करेंगे। और आप जो आप बॉडी बिल्डिंग पहले कर रहे थे, अब आप जब करेंगे तो आपको पता चलेगा कि वेट लिफ्टिंग का असल मजा क्या होगा। जब हम सांस लेते हैं, इसका क्या काम होता है? ठीक है, ऑक्सीजन जब ब्लड के अंदर मूव करती है तो वो फिर क्या करती है? सबसे पहले सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है, CPU हमारा जो है, जब ये खुशहाल होगा तो ये आगे को जो है ना ब्लड सप्लाई करेगा, किडनी को करेगा, लीवर को करेगा, लंग्स को करेगा। जब इन सब जो है ना मेन पार्टिकल को ब्लड सप्लाई डिस्ट्रीब्यूशन ठीक हो जाएगी तो ये अच्छी तरह जो है ना वर्क करेंगे। जब ये वर्क करेंगे तो हमारा बॉडी स्ट्रक्चर जो है ना उसके अंदर प्रोग्रेस मैं आपको यही बता रहा हूँ कि वो इधर से C1 जो ब्रेन को ब्लड सप्लाई करती है वो डिस्टर्ब था तो ब्रेन को ऑक्सीजन जो उसकी रिक्वायरमेंट है वो नहीं मिल रही थी। जब ब्रेन को ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं मिल रही थी तो वो काफ़ी हद तक डिस्टर्ब था और वो वर्क उस तरह नहीं कर रहा था। उसके अंदर जो है आपको कई एरर आने लग गए थे। विंडो के अंदर एरर आ जाते हैं, कई ऐप्स नहीं चलते। पढ़ाई करने बैठे हैं, दिल ने कहा नहीं मुझे नहीं है,
अभी जो है ना समझ नहीं आ रही इसको साइड। कोई वर्क करने बैठे कंप्यूटर के ऊपर, आई लेवल डिम हो गया, आपको मज़ा नहीं आ रहा, छोड़ो। ब्रेन और आपकी आइज का आपस में जो है ना कनेक्शन डिसकनेक्ट हो रहा है। आपको घर में आपकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक जो आपकी चाहत का खाना पका हुआ हो, तो वो जब आप देखते हैं तो आपका खाने का दिल करता है। और अगर आपको आगे जो है ना टिंडे या गोभी पकी पड़ी हो, तो आप कहते हैं मैं खाता ही नहीं, मुझे भूख ही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मिसाल दे रहा हूँ, इंसान की भी रिक्वायरमेंट यही होती है कि उसे वो अच्छी जो है ना प्लेटफॉर्म मिले ताकि वो वर्क कर सके। ओके, रनिंग करें। ओके, मूव वन साइड। ठीक है, बस। Move one side. उस साइड में एक ट्रिक निकला है लोअर बैक में, और इसमें नहीं है कुछ। थोड़ा सा ऊपर बोल दो। हाँ, दोनों पाँवों को मिलाओ और चेक करो। मैं हाथ नहीं लगाता, दोनों को सीधा रखो ना, सीधा ये। हाँ, और ऐसे रखो, दोनों अंगूठे आप सीधे खड़े करो। कोई डिफरेंट मैंने नहीं खींचा, मैंने सिर्फ ये आप टेढ़े किए पड़े थे ऐसे, मैंने उनको सिर्फ बराबर किया। ओके, दैट्स मीन के सर्वाइकल से जो सबलैक्सेशन थोरैसिक और लोअर बैक में आ रही थी वो कंप्लीटली क्लियर हो गई है। ठीक है, भाई आया हुआ है साथ की नहीं? तो अपनी गाड़ी पे आते हैं कि ना? आजकल ड्राइवर कितना चार्ज कर रही है? सिक्योरिटी रास्ते में, सिक्योरिटी बीच में तो एक तो गाड़ियों के साथ। आगे ले गए अपनी टांग को मुकम्मल। You can feel some type of pain. ठीक है, 1 करते जाएं, 2 3 4। अब देखें। ओके, क्यों था वो भी आपको बता रहा हूँ। लोअर बैक से जो ल्यूमस कार्ड में L4 L5 में जो पंच किया हुआ था, हमने उसे रिसेट तो किया, लेकिन टांग के अंदर जो नर्व थी वो स्ट्रेच वैसे ही खड़ी थी। अब हमने उसको ब्रेक किया, स्ट्रेच किया, ढीला किया। ओके, जैसे कोई हमने कोई तस्वीर का धागा कहीं जरा लग जाए तो उसको वहाँ से छुड़वा ले, जितने तक गानों को अलग अलग नहीं करेंगे वो ढीला नहीं होगा। ओके, सिंपल जो मैंने एग्जांपल के जरिए समझाता हूँ। यहाँ पर कोई पेन हो रहा है, ठीक है, ये इलियम हिप जॉइंट में से जहाँ जो नेक का आखिरी नोट कनेक्ट होता है, यहाँ देखिए है। ओके, 2 3 4। Okay. Everything is all right. इंशाल्लाह। ओके, आराम से।
है